5 अमेजिंग फैक्ट अबाउट बर्ड्स। फैक्ट नंबर 1, हमिंग बर्ड एक मात्र ऐसा पक्षी है जो कि पीछे की तरफ उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 2, तोता 60 से अधिक वर्षों तक जीवित रह सकता है। तोता जितना बड़ा होता है उसका जीवन काल उतना ही अधिक होता है। फैक्ट नंबर 3, गिद्ध का वजन 8 से 10 किलोग्राम तक होता है। वृक्ष में इसकी 21 प्रजातियां पाई जाती है। फैक्ट नंबर 4, राज्यहंस के पैर उनके पूरे शरीर से अधिक लंबे होते हैं। फैक्ट नंबर 5, दुनिया में वुडपीकर की लगभग 200 विभिन्न प्रजातियां हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूले।